हवा देखिए कितनी तेज चल रही है यहाँ पे। तो गाइस मैं बादलों की ऐसी वीडियो बनाई थी, तो गाइस मुझे मैंने तो देखी गाइस, अगर आप लोग मानते हो तो गाइस देखिए बताएं मुझे ये क्या चीज़ है गाइस। ऐसी बनाई थी वीडियो दूसरे कैमरे में दिखा रहा हूँ, देखो कुछ नहीं दिखाई दे रहा है, कुछ नहीं दिखाई दे रहा। मैं दूसरे कैमरे में दिखाता हूँ। अभी देखिए आप यहीं पर ही हूँ, ये पेड़ है सूखा, सामने कैमरा मारूंगा, देखना हनुमान जी का लाइव दर्शन आ रहा है। देखिए गौर से देखिए इस वीडियो को, ये हनुमान जी की वीडियो है। जय श्री राम, जय श्री राम, जय श्री राम, जय श्री राम, जय जय राम, जय श्री राम, जय श्री राम, जय श्री राम, जय जय श्री राम, जय श्री राम।
हमारे पीछे